नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है पिंटू एंड आप देख रहे हो पिंटू टेक। सो गाइस, आज की वीडियो में आपको मैं सिखाने वाला हूं, अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है, अगर आप पर कोई कॉल कर रहा है और आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है, या आप कोई म्यूजिक अपने फ़ोन में प्ले कर रहे हो उसमें आवाज़ नहीं आ रही है, या रिंग टोन नहीं बज रही है। सो गाइस, इसी चीज़ का मैं सॉल्यूशन लेके आया हूँ इस वीडियो में। सो गाइस, इस वीडियो को पूरा वॉच करो और जो भी आपकी प्रॉब्लम है, सारी प्रॉब्लम जो है 101% सॉल्व हो जाएंगे। सो गाइस, सबसे पहले आपको करना क्या है, आपको अपनी फ़ोन सेटिंग में चले जाना है। तो यहाँ पर मैं अपनी सेटिंग ऐप को ओपन कर लेता हूं। तो यहाँ पर हमारा जो सेटिंग ऐप है वो ओपन हो चुका है गाइस। तो ओपन कुछ इस प्रकार से होगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो साउंड एंड वाइब्रेशन। ठीक है, सिंपली गाइस आपको इस पर क्लिक करना है। ये ऑलरेडी हर फोन में जो ऑप्शन दिया होता है। अगर आपके फ़ोन में ना दिखे तो आप ऊपर यहाँ पर सर्च कर सकते हो और सर्च करोगे तो आपको ये ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सो गाइस, सिंपली गाइस कुछ नहीं करना है, आपको इस वाले ऑप्शन में चले जाना है। तो इस पर मैं क्लिक करता हूँ, साउंड एंड वाइब्रेशन। ठीक है, सिंपली इस पर क्लिक करोगे आप। तो क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको जो है कॉल्स का ऑप्शन देखने को मिलता है। 3 ऑप्शन देखने को मिलते हैं यहाँ पर, कॉल्स एंड अलार्म, वॉल्यूम, ठीक है, एंड म्यूजिक, गेम्स, मीडिया। ठीक है, तो 3 ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस, आपको यहाँ पर ये इस चीज़ को ध्यान से देखना है। यहाँ पर आप देख सकते हो, अगर मैं कॉल्स पे यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो जी अगर कॉल्स वाला कुछ इस प्रकार से हो रखे होंगे सारे के सारे, देखो इस प्रकार से, तो आपके फ़ोन में जो है आवाज़ नहीं आ रही होगी यहाँ पर। ठीक है, आपको बता दूँ तो सिंपली गाइस आपको कुछ नहीं करना है, इन्हें आपको फुल कर लेना है कुछ इस प्रकार से। ठीक है, तो इसे आप जैसे फुल कर लोगे तो आपकी जो है आवाज़ जो है आना स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो फर्स्ट ऑप्शन तो हमारा ये हो गया, यहाँ से आप इस चीज़ का सॉल्यूशन कर सकते हो। फर्स्ट ट्रिक तो गाइस यहाँ से हो गई। अगर यहाँ से भी नहीं सही होता है तो आपको करना है क्या, जो आपकी वॉल्यूम की जो आप फोन को ऑन करते हो, सिंपली गाइस आपको थोड़ी देर उसे प्रेस करना है। ठीक है, दबा के रखना है। जैसे दबाओगे तो आपको यहाँ पर 3-4 ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं। तो यहाँ पर गाइस आपको एक रीबूट का ऑप्शन देखने को मिलता है। सिंपली गाइस आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे क्लिक करोगे तो आपका फ़ोन बंद हो जाएगा और ऑटोमेटिकली जो फ़ोन जो है ऑन हो जाएगा। तो छोटी मोटी दिक्कत होगी यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अगर यहाँ से नहीं होता है तो तीसरा ऑप्शन है गाइस, आपको अपनी ईयरफोन लेनी है। ईयरफोन को लेने के बाद आपको अपने फ़ोन में लगा देना है और आपको कोई म्यूजिक प्ले करना है 10-15 सेकंड के लिए, और उसके बाद आपको लीड को निकाल देना है। ठीक है, जैसे निकाल दोगे आपकी आवाज़ आ जाएगी। अगर नहीं आती है तो गाइस चौथा ऑप्शन है हमारा, फिर से हम जाएंगे फ़ोन सेटिंग में। ठीक है, फ़ोन सेटिंग में जाने के बाद गाइस आपको नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है एडिशनल सेटिंग। यहाँ पर आप देख पा रहे हो ये वाला ऑप्शन। ठीक है, सिंपली गाइस आपको इस पर क्लिक करना है। मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। जैसे क्लिक करोगे आपको नीचे की तरफ जाना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है फैक्ट्री रीसेट। यहाँ पर आप नीचे आप देख पा रहे होगे। तो गाइस आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से अपने फ़ोन को रीसेट मार देना है। फैक्ट्री रीसेट मारने के बाद गाइस आपका फ़ोन जो है न्यू हो जाएगा। आपके फ़ोन में जो भी डाटा है, फोटो वगैरह सारे कट जाएंगे। तो गाइस आपसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा, आपका जो डाटा है आप उसे पहले अपने दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लें, उसके बाद आप जो है अपने फ़ोन को रीसेट मारें। जैसे ही रीसेट मारोगे आपका फ़ोन न्यू हो जाएगा और जो भी प्रॉब्लम है सारी प्रॉब्लम जो है ख़त्म हो जाएंगे, यानी कि सॉल्व हो जाएंगे। तो गाइस आप यहाँ से भी कर सकते हो और यही है 4 ट्रिक, और इनसे आप जो है आपकी फ़ोन की आवाज़ जो है वापस आ जाएगी। सो उम्मीद करता हूँ गाइस आपको ये ट्रिक है चारों पसंद आई हुई। पसंद नहीं तो वीडियो को लाइक करो, कमेंट करो एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, ताकि ऐसी कोई नई वीडियो अपलोड करता हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सो यार मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।